रस्मृति का पंचम सर्ग प्रस्तुत है। यह महाभारत के एक दिन पहले की कथा है। आ गया काल विकराल शांति के क्षय का, निर्दिष्ट लग्न धरती पर खंड प्रलय का। हो चुकी पूर्ण योजना नित्य की सारी, कल ही होगा आरंभ समर अति भारी। कल जैसे ही पहली मरीच फूटेगी, रण में सर पर चढ़ महामृत्यु छूटेगी। संहार मचेगा तिमिर घोर छाएगा, सारा समाज छक वंचित हो जाएगा। जन जन स्वजनों के लिए कुटिल यम होगा, परिजन परिजन के कृतांत सम होगा। कल से भाई के भाई प्राण हरेंगे, नर ही नर के शोभित में स्नान करेंगे। सुध बुध को बैठी समर चिंतन में, कुंती व्याकुल उठी सोच कुछ मन में। हे राम नहीं क्या यह संयोग हटेगा, सचमुची क्या कुंती का हृदय फटेगा। एक ही गोद के लाल कोख के भाई, सत्य ही लड़ेंगे दो और लड़ाई। सत्य ही कर्ण अनुजों के प्राण हरेगा, अथवा अर्जुन के हाथों स्वयं मरेगा। दो में जिसका उर फटे कटूंगी मैं ही, जिसकी भी गर्दन कटे कटूंगी मैं ही। पार्थ को कर्ण को या कर्ण मारे पार्थ को, बरसेंगे किस पर मुझे छोड़ अंगारे। भगवान सुनेगा कथा कौन यह मेरी, समझेगा जग में व्यथा कौन यह मेरी। हे राम निरावृत किए बिना क्रीड़ा को, हे कौन हरेगा जो मेरी पीड़ा को। गांधारी महिमा मई भीष्म गुरुजन है, धृतराष्ट्र खिन्न जग से हो रहे विमन है। तब भी उनसे यदि कहूं करेंगे क्या वे, मेरी मड़ी मेरी हाथ धरेंगे क्या वे। यदि कहूं युधिष्ठिर से यह मलिन कहानी, गलकर रह जाएगा वह भावुक ज्ञानी। तो चलूं कर्ण से ही मिल बात करूं मैं, सामने उसी की अंतर खोल धरूं मैं। लेकिन कैसे उसके समक्ष जाऊंगी, किस तरह उसे अपना मुख दिखलाऊंगी। मांगता विकल हो वस्तु आज जो मन है, बीता विरुद्ध उसके समग्र जीवन है। क्या समाधान होगा दुष्कृति के क्रम का, उत्तर दूंगी क्या निज आचरण विषम का। किस तरह कहूंगी पुत्र गोद में या तू, इस पाषाणी जननी का हृदय जुड़ा तू। चिंता कुल उलझी हुई व्यथा के मन से, बाहर आई कुंती कड़ विदुर भवन से। सामने तपन को देख तनिक घबरा कर, सितकेसी संभ्रामयी चली सकुचा कर। उड़ती वितर्क धागे पर चंग सरी की, सुधियों की सहती चोट प्राण पर तीखी। आशा विलासा भरी डरमाई, ज्यों कुंती जानवी तीर पर आई। दिन मणि पश्चिम की ओर क्षितिज के ऊपर, थे घट उड़ेरते कड़े कनक के भूपर। लालिमा बहा जगा जग को नहलाते थे, खुद भी लज्जा के लाल हुए जाते थे। राधे शांत पूजन में ध्यान लगाए, था खड़ा विमल जल में युग बाऊ उठाए। तन्मय रवि का अप्रतिम तेज जगता था, दीपित ललाट अकराट सत्रस लगता था। मानो युग स्वर्णिम शिखर भूल में आकर, हो गया बैठ सचमुच ही सिमट विभाकर। अथवा मस्तक पर अरुण देवता को ले, या दो अर्चियां विशाल पुनीत अनिल की। हों सजा रही आरती विवाह मंडल की, अथवा अगाध कंचन में कहीं नहाकर। मैना कसेल हो खड़ा बाहु फैलाकर, सुत की शोभा को देख मोद में फूली। कुंती क्षण भर को व्यथा वेदना भूली, भरकर ममता पथ से निष्पलक नयन को। वह खड़ी सींचती रही पुत्र के तन को, आहट पाकर जब ध्यान कर्ण ने खोला। कुंती को सम्मुख देख विनत हो बोला, पथ पर अंतर का भाव भाव करता हूँ। राधा का सुत मैं देव नमन करता हूँ। हैं आप कौन, किस लिए यहाँ आई हैं, मेरा निमित्त आदेश कौन लाई है। यह कुरुक्षेत्र की भूमि युद्ध का स्थल है, अस्त में हुआ चाहता विवाह मंडल है। सूना अवगट यह घाट महाभयकारी, उस पर भी प्रव्या आप अकेली नारी। है कौन देवी कहिए, क्या काम करूं मैं, क्या भक्ति भेंट चरणों पर आन धरूं मैं। सुन गिरा कुंती का धीरज छूटा, भीतर का क्लेश अपार अश्रुवन फूटा। विगलित हो उसने कहा कांपते स्वर से, रे कर्ण वेद मत मुझे निदा रोड सर से। राधा का तू नहीं तनय मेरा है, जो धर्मराज का वही वंश तेरा है। तू नहीं सूत का पुत्र राजवंशी है, अर्जुन समार कुल वंश का ही अंशी है। जिस तरह 3 पुत्रों को मैंने पाया, तू उसी तरह था प्रथम कुत्य में आया। पा तुझे धन्य हुई थी गोद यह मेरी, मैं ही अभागिनी प्रथा जननी हूँ तेरी। पर मैं कुमारिका थी जब तू आया था, अनमोल लाल मैंने असमय पाया था। अतवे हाय मुझे दुध मुहे तनय से, भागना पड़ा था मुझको समाज के भय से। बेटा धरती पर बड़ी दीन है नारी, अवला होती सचमुच योषिता कुमारी। है कठिन बंद करना समाज के मुख को, सिर उठा न पा सकती पतिता निज सुख को। उस पर भी बाल अबोध काल बचपन का, सूझा न सोच मुझको कुछ और पतन का। मंजुषा में धर तुझे बज कर मन को, धारा में आई छोड़ हृदय के धन को। संयोग सूत पत्नी ने तुझको पाला, उन दयामयी पर तनिक मुझे कसाला। ले चल मैं उनके दोनों पांव धरूंगी, अपग्रजा मानकर सादर अंक भरूंगी। पर एक बात सुन जो कहने आई हूँ, आदेश नहीं प्रार्थना लाई हूँ। कल कुरुक्षेत्र में जो संग्राम छिड़ेगा, क्षत्रिय समाज पर कल जो प्रलय घिरेगा, उसमें न पांडवों के विरुद्ध हो लड़तू,
मत उन्हें मारिया उनके हाथों मरतू, मेरे सुत को ही मारे, वो क्रुद्ध परस्पर ही प्रतिशोध उतारे। यह विकट दृश्य मुझसे न सहा जाएगा, अब और न मुझसे मुख रहा जाएगा। जो छिपकर थी अब तक कुरेदती मन को, बतला दूंगी यह बता समग्र भुवन को। भागी थी तुझको छोड़ कभी किस भय से, फिर कभी न हेरा तुझको जिस संशय से। उस जड़ समाज के सिर पर कदम धरूंगी, डर चुकी बहुत अब और अधिक न डरूंगी। थी चाह पंख मन का प्रक्षालित कर लूं, मरने से पहले तुझे अंक में भर लूं। वह समय आज लड़के मुझसे आया है, अवसर मैंने भी क्या धोत पाया है। बाजी थी तो मैं ये बाजी तो मैं थी हार चुकी कब को ही, लेकिन विरंच निकला कितना निर्मोही। तुझ तक ना आज कभी दिया आने, यह गोपन जन्म रहे तुझे बतलाने। पर पुत्र सोच अन्यथा ना तू मन में, यह भी होता है कभी कभी जीवन में। अब दौड़ बत गोदी में वापस आ तू, आ गया निकट विध्वंस न देर लगा तू। जा भूल द्वेष के जहर क्रोध के विप को, रेकड़ समर में अब मारेगा किसको। पांचों पांडव हैं अनुज बड़ा तू ही है, पांचों पांडव हैं अनुज बड़ा तू ही है। अग्रज बन रक्षा हेतु खड़ा तू ही है, नेता बनकर कर में सूत्र समर का ले तू। अनुजों पर छत्र विशाल बाहु का दे तू, संग्राम जीत कर प्राप्त विजय अति भारी। जय मुकुट पहनकर फिर भोग संपदा सारी। यह नहीं किसी भी छल का आयोजन है, रे पुत्र सदा ही मैंने किया कथन है। विश्वास न हो शपथ कौन मैं खाऊं, किसको प्रमाण के लिए यहाँ बुलाऊं। वह देख पश्चिमी तट के पास गगन में देवता दीप, वह देख पश्चिमी तट के पास गगन में देवता दीप तेजो घनकाम वसन में। जिनके प्रताप की किरण अजय अद्भुत है, तू उन्हीं अंशधर का प्रकाशमय सुन है। रुक गया प्रथा पहुंचने लघु अश्रु अंचल से, इतने में आधा गिरा आई गगन मंडल से। कुंती का सारा कथन सत्य कर जाने, माँ की आज्ञा बेटा अवश्य तुम मानो। यह कहे दिनेश चट गए अंबर से, यह कहे दिनेश चट उतर गए अंबर से। हो गए तिरोहित मिलकर किसी लहर से, मानो कुंती का भार भयानक पाकर वे चले गए दायित्व का छोड़ घबराकर। डूबते सूर्य को नमन निवेदित करके कुंती के पद की धूल शीश पर धर के राधे बोला लगा बड़ा ही दुख से, तुम मुझे पुत्र कहने आई किस मुख से। क्या तुम्हें कर्ण से काम, सूत है वह तो माता के तन का माल। अपूत है तो तुम बड़े वंश की बेटी ठकुरानी हो, अर्जुन की माता कुरुकुल की रानी हो। मैं नाम गोत्र से हीन दीन खोटा हूँ, सारथी पुत्र हूँ मनुज बड़ा छोटा हूँ। ठकुरानी क्या लेकर मुझे तुम करोगी, मल को पवित्र गोदी में कहाँ धरोगी। है कथा जन्म की बात न बात बढ़ाओ, बत छेड़ छेड़ मेरी पीड़ा उकसाओ। खूब जानता हूँ किसने मुझे जना था, किसके प्राणों पर मैं दुर्भार बना था। सह विविध यातना मनुज जन्म पाता है, धरती पर शिशु भूखा प्यासा आता है। माँ सहज स्नेही से प्रेरित अकुला कर पै पान कराती, उसे छर से लगाकर मुख चूम जन्म की क्रांति हरण करती है। द्रग से निहर अंग में अमृत भरती है, पर मुझ में अंक में उठा ना ले पाई तुम। पै का पहला आहर न दे पाई तुम, उल्टे मुझको असहाय छोड़कर जल में तुम लौट गई। इज्जत के बड़े महल में मैं बचा अगर तो अपने आयुर्बल से, रचा किसने की मेरी काल यवल से। क्या कोर कसर तुमने भी की थी, जीवन के बदले साप मृत्यु की ही दी थी। पर तुमने जब पत्थर का किया कलेजा, असली माता के पास भाग्य ने भेजा। अब जब सब कुछ हो चुका शेष तो क्षण है, आखिरी दांव पर लगा हुआ जीवन है। तब प्यार बांध करके अंचल के पट में आई हो, निधि खोजती हुई मरघट में। अपना खोया संसार न तुम पाओगी, राधा माँ का अधिकार न तुम पाओगी। छीनते उसको तुम आई हो, पर कभी बात यह मन में लाई हो, उसको सेवा तुमको कीर्ति प्यारी है। तुम ठकरानी हो वह केवल नारी है। तुमने तो तनगे मुझे काट कर फेंका, उसने अनाथ को हृदय लगा कर सेका। उमड़ी न स्नेह की उज्जवल धार हृदय से, तुम सूख गई मुझको पाते ही वैसे। पर राधा ने जिस दिन मुझको पाया था, कहते हैं उसको दूध तराया था। तुमने जनकर भी नहीं पुत्र कर जाना, उसने पाकर भी मुझे तनय निज माना। अब तुम ही कहो कैसे आत्मा को मारूं, माता कहे उसके बदले तुम्हें पुकारूं। अर्जुन की जननी मुझे न कोई दुख है, ज्यों ज्यों मैंने भी लिया निज सुख है। जब भी पीछे की ओर दृष्टि आती है, चिंतन में यह बात नहीं आती है। आचरण तुम्हारा उचित या कि अनुचित था, या समय मेरा जन्म नसीब व्यर्थ था। पर एक बात है जिसे सोचकर मन में मैं जलता ही आया समग्र जीवन में। अज्ञातशील कुलता का विघ्न न माना, भुजबल को मैंने सदा भाग्य कर जाना। बाधाओं के ऊपर चढ़ घूम मचाकर पाया सब कुछ मैंने पौरुष को पाकर। जन्म लेकर अभिशाप हुआ वरदानी, आया बनकर कंगाल कहाया दानी। दे दिए मोल जो भी जीवन ने मांगे, सिर नहीं झुकाया कभी किसी के आगे। पर हाय हुआ ऐसा क्यों वाम विधाता, मुझ वीर पुत्र को भीर क्यों माता। जो जमकर हुई पत्थर जाति के भय से, संबंध तोड़ बादी दुधगुए तने से। मर गई नहीं वह स्वयं मारुसुत को ही, जीवन चाहा बनी क्रूर निर्मोही। क्या कहूँ देवी मैं तो ठहरा अनचाहा, पर तुमने माँ का खूब चरित्र निभाहा। था कौन लोभ
थे क्या अरमान हृदय में, देखा तुमने जिनको अफरोज तनय में। शायद यह छोटी बात राज सुख पाओ, पर किसी भूप को तुम रानी कहलाओ। सम्मान मिले यश बड़े वधुमंडल में, कहलाओ साध्वी सती वाम भूतल में। पाओ सुतवी बलवान पवित्र प्रतापी, मुझसा अधजन्मा नहीं मलिन प्रतापी। सो धन्य हुई देवी तुम सभी कुछ पाकर, कुछ को भी ना गवाया तुमने मुझे गवाकर। पर अंबर पर जिनका प्रदीप जलता है, जिनकी असीम संसार निखिल चलता है, उनकी पोथी में भी कुछ लिखा होगा, कुछ सत्य उन्होंने भी तो देखा होगा। धारा पर सिद्धार्थ पुत्र का बहना, माँ का हो वज्र कठोर दृश्य वह सहना। फिर उसका होना मग्न अनेक सुखों में, जातक असंग का जलना अमित दुखों में। हम दोनों जब मरकर वापस आएंगे, थे सभी दृश्य फिर से सम्मुख आएंगे। जबकि आंखों में अपना भेद छिपाकर, निर्वृता तृप्त होता मन को समझाकर। अब रहा ना कोई विवर्ष इस जीवन में, हम भली भांति रक्षित हैं पटावरण में। पर हंसते कहो अदृश्य जगत के स्वामी, देखते सभी कुछ तब भी अंतर्यामी। सबको सहेज कर नियत कहीं धरती है, सब कुछ अवश्य पट पर अंकित करती है। यदि इस पट पर का चित्र नहीं उज्जवल हो, कालिमा लगी हो उसमें कोई मल हो, तो क्या रह जाता मूल हमारी जय का। जग में संचित कलुषित श्रीमती समुदाय का। पर हाय न तुम में भाव धर्म के जागे, तुम देख नहीं पाई जीवन के आगे। देखना दीन कातर बेटे के मुख को, देखा केवल अपने क्षण भंगुर सुख को। विधि का पहला वरदान मिला जब तुमको, गोदी में नन्ना दान मिला जब तुमको। क्यों नहीं वीर माता बन आगे आई, सबके समक्ष निर्भय होकर चिल्लाई। सुन लो समाज के प्रमुख धर्म ध्वजधारी, सुतवती हो गई मैं अनब्याही नारी। अब चाहो तो रहने दो मुझे भुवन में, या जाति च्युत कर भेज दो मुझे वन में। पर मैं न प्राण इस मणि को छोड़ूंगी, मातृत्व धर्म के मुख न कभी मोड़ूंगी। यह बड़े दिव्य उन्मुक्त प्रेम का फल है, जैसा भी हो बेटा माँ का संबल है। सोचो जग होकर कुपित दंड क्या देता, कुत्सा कलंक के सिवा और क्या लेता। उड़ जाती रज की ग्लानि वायु में खुलकर, तुम हो जाती परिभूत अनल में घुलकर। शायद समाज टूटता वज्र बन तुम पर, शायद घिरते दुख के कराल बन तुम पर। शायद विमुक्त होता पड़ता परिजन से, कि शायद समाज टूटता वज्र बन तुम पर। शायद घिरते हुए दुख के कराल घन तुम पर, शायद विमुक्त होता पड़ता परिजन से। शायद चल देना पड़ता तुम्हें भुवन से, पर यह से विपत्ति की मार अड़ी रहती तुम। जग के समक्ष निर्भीत खड़ी रहती तुम, कि सुधा जहर को देख नहीं घबराती। था किया प्रेम तो बढ़कर मोल चुकाती, कि भोगती राज सुख रहकर नहीं महल में। पालती खड़ी हो मुझे कहीं तरतल में, लूटती जगत में देव कीर्ति तुम भारी। सत्य ही कहती कहाती सती, सुचरिता नारी में बड़े गर्व से चलता शीस उठाए। मन को समेट कर मन में नहीं चुराए, पाता न वस्तु क्या कर्ण पुरुष अवतारी। यदि उसे मिली होती शुद्ध बुद्ध तुम्हारी। पर अब सब कुछ हो चुका व्यर्थ रोना है, गत पर विलाम कर का जीवन खोना है। जो छूट चुका उसे कैसे पाऊंगा, लौटूंगा कितनी दूर कहाँ जाऊंगा। छीना था जो सौभाग्य निरादृढ़ होकर, देने आई उसे आज तुम रोकर। गंगा का जल हो चुका परंतु गरल है, लेना देना उसका अब नहीं सरल है। खोला ना जूड़ जो कभी जीवन में, क्यों उसे खोलती हो अब चौथेपन में। आवरण पड़ा ही सब कुछ पर रहने दो, बाकी परिभव भी मुझको ही सहने दो। वैसे वंचित गोदी से निष्कासित कर, परिवार गोत्र कुल सबसे निर्वासित कर। फेंका तुमने मुझ भाग्यहीन को जैसे, रहने दो व्यक्त वितरण आज भी वैसे है। वथा यत्न है देवी मुझे पाने का, मैं नहीं वंश में फिर वापस जाने का। दीपिता आयु सारी कुलहीन कहा कर, क्या पाऊंगा उसे आज अपना कर। यद्यपि जीवन की सारी कथा कलंकमयी है मेरे समीप, लेकिन वह नहीं नई है। जो कुछ तुमने कहा बड़े ही दुख से सुन चुका उसे शेष में केशव के मुख से। कि जाने सहसा तुम सबने क्या पाया है, जो मुझ पर इतना प्रेम उमड़ आया है। अब तक न स्नेह से कभी किसी ने हेरा, सौभाग्य किंतु जग पड़ा अचानक मेरा। मैं खूब समझता हूँ नीति यह क्या है, असमय से जन्मी हुई प्रीति यह क्या है। कि जोड़ने नहीं बिछड़े व्यक्त कुलजन से, फोड़ने मुझे आई हो दुर्योधन से। सिर पर आकर जब हुआ उपस्थित रण है, हिल उठा सोच परिणाम तुम्हारा मन है। अंक में न तुम मुझको भरने आई हो, कुरपति को कुछ दुर्बल